मेडिक बुक के सारे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेडिकल बुक के न्यूज सेक्शन में। पहली न्यूज आ रही है, वो आ रही है साइंस डेली की तरफ से। यूनिवर्सिटी ऑफ कोलोराडो में एक खास प्रकार के प्रोटीन का डिस्कवरी हुआ है जिसे बोला जाता है प्रोटीन AKT। प्रोटीन क्या है? ये खास प्रकार का प्रोटीन होता है जो इंसान की ब्रेन में उसकी मेमोरी को कंट्रोल करने में हेल्प करता है और बेसिकली इसके 3 वेरिएंट खोजे गए हैं, वेरिएंट 1, 2, 3। तो नया प्रोटीन AKT विच कंट्रोल मेमोरी पावर ऑफ ब्रेन। इस हफ्ते की जो नेक्स्ट न्यूज आ रही है वो आ रही है मेडिकल न्यूज टुडे की तरफ से। इन्होंने एक खास प्रकार की थ्योरी की है डेवलप और उसके हिसाब से देखा गया है कि डायबिटीज के पेशेंट में वुंड हीलिंग स्लो क्यों होती है। एक्चुअली में इन्होंने ये बोला है कि जिस बंदे को डायबिटीज होता है तो उसकी जो RBC होती है वो प्रॉपर्ली फ्लो नहीं कर पाती है बिकॉज ऑफ मेटाबॉलिक चेंजेस। RBC में दिक्कत आती है और प्रॉपर्ली RBC फ्लो नहीं कर पाती है। अब अगर RBC फ्लो नहीं करेंगी तो प्रॉपर्ली ऑक्सीजन बॉडी में सप्लाई नहीं हो पाएगी, WBC को भी ऑक्सीजन प्रॉपर्ली नहीं मिल पाएगी और जब WBC को ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो प्रॉपर्ली वो हमारे इम्यून सिस्टम को मेंटेन नहीं कर पाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी बंदे को डायबिटीज है तो उसकी RBC ढंग से काम नहीं करती है, WBC अच्छे से काम नहीं कर पाती है और उसकी इम्यूनिटी वीक होती है, जिसके चलते उसके अंदर डिले इन वुंड हीलिंग मतलब घाव भरने में टाइम लगता है। इस हफ्ते की नेक्स्ट न्यूज जो आ रही है वो आ रही है साइंस जेल की तरफ, यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो से। उन्होंने ये बोला है कि अगर अल्ट्रासोनोग्राफी को ढंग से यूज किया जाए तो आप बिलीव नहीं करेंगे, किसी भी लेडी में प्री मैच्योर बर्थ की कंडीशन को स्टडी किया जा सकता है। एक्चुअली में क्या है, प्री मैच्योर जो बर्थ होता है ये चाइल्ड बर्थ होता है 9th मंथ के पहले और बिलीव कीजिए अभी तक ऐसी कोई टेक्निक डेवलप नहीं हो पाई है जो एक्चुअली में ये बता सके कि इस लेडी को प्री मैच्योर बर्थ होगा कि नहीं होगा। लेकिन यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में अल्ट्रासोनोग्राफी के द्वारा कुछ चेंजेस देखे गए हैं सर्वाइकल एरिया में जिनके द्वारा ये स्टडी हो सकती है द फीमेल कैन सोस प्री मैच्योर चाइल्ड। इस हफ्ते की नेक्स्ट न्यूज अगेन फिर से आ रही है साइंस जेल की तरफ से। इन्होंने ये बोला है कि अमेरिकन जेरियाट्रिक सोसाइटी ने स्टडी की है और ये माना है कि अगर जो ओल्डर पेशेंट होते हैं अगर वो एरोबिक एक्सरसाइज यूज करें तो उनके अल्जाइमर की डिसीज ठीक हो सकती है। जेरियाट्रिक पेशेंट बेसिकली वो पेशेंट होते हैं जिनकी एज काफी ज्यादा होती है, बच्चे हुए तो पेडियाट्रिक और बूढ़े हुए तो जेरियाट्रिक। और अल्जाइमर डिसीज एक ऐसी डिसीज होती है जिसमें इंसान की मेंटल एबिलिटी थोड़ी सी कम हो जाती है, सोचने की दिक्कत रहती है, याददाश्त कमजोर होती है, ये सारी दिक्कतें होती हैं बिकॉज ऑफ अल्जाइमर डिसीज। तो अमेरिकन जेरियाट्रिक सोसाइटी ने ये बोला है कि अगर ऐसे ओल्डर पेशेंट में एरोबिक एक्सरसाइज का यूज किया जाए तो काफी रिकवरी हो सकती है इन द केस ऑफ अल्जाइमर डिसीज। इस हफ्ते की नेक्स्ट न्यूज फिर से आ रही है साइंस जेल की तरफ से। इन्होंने ये बोला है कि बोटुलिन टॉक्सिन, यस बोटुलिन टॉक्सिन जिसको बोटॉक्स भी बोला जाता है, ये इंसान की बॉडी में जाके और हमारी बॉडी के नॉर्मल बैक्टीरिया से जिसे बोलते हैं इकोलाई के साथ मिलके रिएक्शन करके एक खास प्रकार बैक्टीरिया डेवलप कर रहा है जिसे बोला जाता है क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनियम। क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनियम ये खास बैक्टीरिया होता है जो बहुत सारे इंसान की बॉडी में कॉम्प्लिकेशन डेवलप कर सकता है। क्वेश्चन ये है, व्हाट इज बोटॉक्स? बोटॉक्स बेसिकली एक खास प्रकार का केमिकल होता है जो खासकर ब्यूटी पार्लर में यूज किया जाता है रिंकल्स को, चेहरे पे झुर्रियों को हटाने के लिए। तो दिक्कत रिंकल्स की नहीं है, दिक्कत केमिकल की है जो बॉडी में जाएगा, बैक्टीरिया से रिएक्शन करेगा और एक खास प्रकार का बैक्टीरिया डेवलप कर रहा है जिसे बोला गया है क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनियम, जिसके चलते बिलीव कीजिए इंसान में काफी सारी दिक्कतें डेवलप हो सकती हैं, स्पेशली लेडीज। इस हफ्ते की नेक्स्ट न्यूज जो आ रही है वो फिर से आ रही है एक बार मेडिकल न्यूज टुडे की तरफ से और इन्होंने कुछ खास प्रकार के वेजिटेबल की लिस्ट जारी की है इनका यूज करके आप एजिंग की दिक्कत से बच सकते हैं या फिर ये समझ लीजिए कि ये एजिंग में फाइट करने में हेल्प करते हैं। खास प्रकार के वेजिटेबल इसमें लिस्ट में आए हैं, पहला कैबेज, इसके अलावा कॉलीफ्लावर, इसके अलावा ब्रोकली, इसके अलावा सोयाबीन वगैरह वगैरह। इन्हें ये बोला है कि फूड्स के अंदर कुछ खास प्रकार के केमिकल होते हैं जैसे विटामिन E, विटामिन K, विटामिन C वगैरह वगैरह, सेलेनियम, पोटेशियम और भी कई चीजें जो बेसिकली इंसान की बॉडी में सेल को इन्फ्लामेशन से बचाती है, मतलब सेल की इंजुरी से बचाती हैं, सेल में दिक्कत होने से बचाती हैं। सेल की दिक्कत बचेगी, ऑर्गन में दिक्कत कम होगी, ऑर्गन में दिक्कत कम होगी, बॉडी में दिक्कत कम आएगी एंड इट हेल्प टू फाइट योर एज।
इस हफ्ते की नेक्स्ट न्यूज फिर से आ रही है मेडिकल न्यूज टुडे की तरफ से। इन्होंने ये बोला है कि जो लेडीज प्रेगनेंसी कंडीशन में है और बोटॉक्स के इंजेक्शन यूज करती हैं अपने रिंकल्स को बचाने के लिए, झुर्रियों को छुपाने के लिए, तो दिक्कत हो सकती है उनके फीटस को लेकर। एक्चुअली में बोटॉक्स एक काफी पोटेंट केमिकल होता है और ये बॉडी में जाके बच्चे में एलर्जी या बहुत भी दिक्कत कॉज कर सकता है। एजिंग से बचने के लिए बोटॉक्स के अलावा बहुत सारे अल्टरनेटिव्स भी इन्होंने दिए हैं, जैसे विटामिन सी, जैसे विटामिन ए और एक्यूपंक्चर टेक्निक। अगर इन चीजों को भी यूज किया जाए तो बोटॉक्स के अलावा ये चीजें भी आपकी एज को कम करने में, रिंकल्स को कम करने में हेल्प कर सकते हैं। तो प्लीज अगर कोई लेडी प्रेग्नेंट है या प्रेगनेंसी केसेस में है तो प्लीज बोटॉक्स से दूर रहिए। ये आपके लिए भी सेफ है और आपके फिटस के लिए भी सेफ है। रिंकल बचाने के लिए और भी फंडे हैं, आप उनको यूज कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। इस हफ्ते की नेक्स्ट न्यूज फिर से आ रही है साइंस डेली की तरफ से, यूनिवर्सिटी ऑफ जापान से। एक्चुअली में जापान में स्टडी के द्वारा लीवर सेल के अंदर एक खास प्रकार के एंजाइम की खोज की गई है। इसका नाम है SIRTUIN-1 करके, SIRTUIN-1 करके। ये खास प्रकार जो एंजाइम होता है ये इंसान की लीवर सेल के अंदर होता है और ये एंजाइम क्या करता है, ये एंजाइम लीवर सेल के अंदर ग्लाइकोजन को ग्लूकोज बनाने में हेल्प करता है। तो अगर किसी बंदे में डायबिटीज की दिक्कत है तो इसका इंपॉर्टेंट रोल प्ले हो सकता है इन द केस ऑफ डायबिटीज मेलिटस। लीवर में ग्लाइकोजन से ग्लूकोज बनेगा, ये एंजाइम उसमें सपोर्ट करेगा। अगर ये एंजाइम उसमें सपोर्ट करेगा तो ग्लूकोज बॉडी में खूब बनेगा और अगर ग्लूकोज ज्यादा बनता है तो उसके चलते उसका ब्लड शुगर लेवल भी हाई हो सकता है। नई अप्रोच है, अगर इस एंजाइम को टारगेट किया जाए तो कहीं ना कहीं डायबिटीज के पेशेंट में एक नई अप्रोच डेवलप हो सकती है ट्रीटमेंट की। इस हफ्ते की नेक्स्ट न्यूज फिर से आ रही है एक बार साइंस डेली की तरफ से। यूनिवर्सिटी ऑफ बॉस्टन में एक खास प्रकार का सर्वे हुआ है और इस सर्वे में देखा गया है कि 5 लोगों में से एक इंसान हमेशा एनसेड का ज्यादा यूज करता है। 5 लोगों में से एक इंसान हमेशा एनसेड एक्सेस अमाउंट में, एक्सेस लिमिट में यूज करता है, अकॉर्डिंग टू रिसर्च एंड सर्वे ऑफ बॉस्टन यूनिवर्सिटी। क्वेश्चन ये है, एनसेड क्या होती है? बेसिक लाइफ में अगर सिंपल भाषा में बोला जाए तो एनसेड वो दवाइयां होती हैं जो आप और हम बुखार के लिए, पेन के लिए, इन्फ्लेमेशन के लिए, रेडनेस, स्वेलिंग, पेन को कम करने के लिए यूज करते हैं, उन्हें बोला जाता है एनसेड्स। एनसेड का फुल फॉर्म होता है नॉन स्टेरॉयडल एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग्स। उसके अंदर आती हैं सबसे पहचानी ड्रग्स जैसे एस्पिरिन, जैसे पैरासिटामोल, जैसे आइबुप्रोफेन वगैरह वगैरह। प्लीज इनको अच्छे से यूज कीजिए। दिक्कत एनसेड के यूज करने से नहीं है। दिक्कत क्या होती है, जो लोग एनसेड यूज करते हैं, एनसेड के बहुत सारे साइड इफेक्ट भी होते हैं। एनसेड की सबसे बड़ी दिक्कत होती है जीआईटी में ब्लीडिंग, मतलब इसके चलते इसके ज्यादा यूज करने से आपके जीआईटी में ब्लीडिंग दिक्कत हो सकती है। इसके अलावा एनसेड से और भी काफी कॉम्प्लिकेशन होते हैं। इट कैन कॉज एलर्जी, इट कैन कॉज एक्सेट्रा एक्सेट्रा। दिक्कत यूज करने में नहीं है, बिल्कुल नहीं है, बट इट शुड बी इन अ लिमिट। तो जो भी यूज करे एनसेड अपने घर में, इट शुड बी इन अ लिमिट। इस हफ्ते की नेक्स्ट न्यूज फिर से आ रही है साइंस डेली की तरफ से। इनके हिसाब से अमेरिकन रिसर्च सेंटर ने एक खास कर स्टडी की है और देखा गया है कि वो बच्चे जो नींद प्रॉपर्ली नहीं लेते हैं या प्रॉपर्ली नींद नहीं ले पाते हैं, उनका BMI स्कोर हाई होता है। इस हफ्ते की नेक्स्ट न्यूज जो आ रही है वो आ रही है साइंस डेली की तरफ से। इन्होंने ये बोला है कि अमेरिकन रिसर्च सेंटर ने एक खास पर स्टडी की है और ये बोला है कि खासकर वो बच्चे जो लोग नींद अच्छे से नहीं लेते हैं या वो बच्चे जिनको नींद अच्छे से पूरी नहीं हो पाती है, उनका BMI काफी हाई होता है। BMI क्या होता है? BMI का बेसिक फुल फॉर्म होता है बॉडी मास इंडेक्स। ये एक पैरामीटर होता है जो इंसान की एज के हिसाब से उसके बॉडी वेट को स्टडी में यूज कर दिया जाता है, इसे बोलते हैं BMI। तो इन्होंने ये बोला है कि अगर इंसान प्रॉपर्ली नींद ना ले, खासकर बच्चे, तो उनका BMI हाई होगा, उनके चलते उन्हें ओबेसिटी डेवलप हो सकती है। सो प्लीज अपने घरों में अच्छी नींद लीजिए, प्रॉपर नींद लीजिए, बिकॉज इट हेल्प टू मेंटेन योर डेली लाइफ। इस हफ्ते की नेक्स्ट न्यूज आ रही है फिर से एक बार मेडिकल न्यूज टुडे की तरफ से। उन्होंने ये बोला है कि यूनिवर्सिटी ऑफ इंग्लैंड में एक खास स्टडी के द्वारा ये पाया गया है जो सेकंड हैंड प्लास्टिक होते हैं, जो सेकंड हैंड प्लास्टिक से बने हुए टॉयज होते हैं, उनके अंदर कुछ एलिमेंट का लेवल हाई होता है, जैसे कैडमियम, जैसे लेड, जैसे एंटीमनी, बहुत सारी केमिकल। दिक्कत एलिमेंट से नहीं है, दिक्कत क्या है कि इनका लेवल इतना हाई है जो कहीं ना कहीं सेफ्टी गाइडलाइन से भी ऊपर निकल चुका है। और उसके बाद जब आप इनको अपने घर में लेके जाते हैं तो इनको आपके बच्चे यूज करेंगे, इनको वो हाथ लगाएंगे, इनको अपने मुंह में लगाएंगे, इससे दिक्कत बढ़ती है। और अगर एलिमेंट का लेवल आपके बच्चे की बॉडी में हाई हो गया, इट कैन कॉज वेरियस कॉम्प्लिकेशन। तो दिक्कत टॉयज यूज करने से नहीं है, टॉयज यूज होने चाहिए बट एक सही लेवल पे, एक सही अमाउंट। आप टॉयज को यूज कीजिए जो अच्छे ब्रांडेड हो, जो अच्छे केमिकल से बने हो, जो एकदम सेफ। इस हफ्ते की नेक्स्ट न्यूज आ रही है इंटरनल मेडिसिन की तरफ से। इन्होंने ये बोला है कि बोटॉक्स का इंजेक्शन
ऐसे पेशेंट के लिए काफी अच्छा होता है और हेल्प कर सकता है ऐसे पेशेंट में जिनको गस्ट्रेटरी स्वेटिंग की दिक्कत होती है। क्वेश्चन ये है, व्हाट इज गस्ट्रेटरी स्वेटिंग? गस्ट्रेटरी स्वेटिंग वो चीज होती है जो काफी लोगों में कॉमन देखी जाती है। सिंपल भाषा में बोला जाए, जब अगर आप खाना खाते हैं या खाने के बारे में सोचते हैं या कोई गर्म खाना खाते हैं और अगर आपके माथे पे, आपके लिप के ऊपर, खासकर अपर लिप पे, नोज में पसीना आना चालू हो जाए, इसे बोला जाता है गस्ट्रेटरी स्वेटिंग। ऐसे लोग जिनको खाना देखते वक्त, खाना खाते वक्त, गर्म खाने को जो भी करना है, खाने के टाइम पे अगर उन्हें स्वेटिंग होती है माथे पे, नाक पे, अपर लिप पे, उन्हें बोला जाता है गस्ट्रेटरी स्वेटिंग पेशेंट। और ऐसे पेशेंट को अगर बोटॉक्स का इंजेक्शन यूज किया जाए तो काफी ट्रीटमेंट हो सकता है उनकी इस दिक्कत को लेकर। इस हफ्ते की नेक्स्ट न्यूज फिर से आ रही है एक बार इंटरनल मेडिसिन की तरफ से। इन्होंने एक स्टडी की है और स्टडी में उन्होंने ये पाया है कि ऐसी गर्ल्स जो मेट्रो सिटीज में रहती हैं उनकी मेट्रो साइकिल इरेगुलर होती है बिकॉज ऑफ क्वालिटी ऑफ एयर को लेकर। मतलब ऐसी सिटीज जहां पर पोल्यूशन काफी ज्यादा है, जहां पर गंदगी काफी ज्यादा है, जहां पर एयर पोल्यूशन काफी ज्यादा है, तो अगर ऐसी सिटीज में गर्ल्स रहती हैं और वो उस एयर को जब इनहेल करती हैं, दैट कैन कॉज इम्प्रॉपर मेंस्ट्रुअल साइकिल और इरेगुलरिटी इन देयर मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग। ये स्टडी है अकॉर्डिंग टू वेबमेड। इस हफ्ते की नेक्स्ट न्यूज फिर से आ रही है एक बार वेबएमडी की तरफ से। इन्होंने एक स्टडी में ये पाया है कि अगर किसी पेशेंट को ब्रक्सिज्म की दिक्कत है, उस दिक्कत को बोटॉक्स के द्वारा ठीक किया जा सकता है। क्वेश्चन ये है, ब्रक्सिज्म होता क्या है? ऐसे लोग जिनको दांत पीसने की दिक्कत होती है, दांत मसलने की दिक्कत होती है, दांतों को आपस में रगड़ने की दिक्कत होती है, ये करने की दिक्कत होती है, उसे बोलते हैं ब्रक्सिज्म। ऐसी दिक्कतों को सॉल्व करने में बोटॉक्स का यूज किया जा सकता है अच्छे तरीके से। बोटॉक्स के बहुत सारे अच्छे यूज भी हैं, बहुत सारे बुरे यूज भी हैं। अगर एक लिमिट में यूज किया जाए, एक सही सेफ्टी में, तो बोटॉक्स काफी चीजों के लिए हेल्पफुल करता है। लेकिन प्लीज ऐसी लेडीज जो कि प्रेगनेंसी में है और प्रेग्नेंट है, उनको बोटॉक्स से जितना हो सके दूर रहना चाहिए। इस हफ्ते की न्यूज में यही सारी बातें थी। मिलते हैं अगले हफ्ते एक नए न्यूज के साथ में, नए सेक्शन के साथ में, मेडिको के साथ में। थैंक यू वेरी मच।